क्या आपको पता है कि पृथ्वी पर एक समय ऐसा भी था जब हर दिन सिर्फ 6 घंटे का होता था। आज से सिर्फ 4.6 बिलियन ईयर्स पहले जब पृथ्वी बिल्कुल एक नया ग्रह था, तब वो अपने एक्सिस पर जल्दी रोटेट हो जाया करता था। लेकिन फिर जब चांद का निर्माण हुआ तो उसने अपनी ग्रेविटी की वजह से पृथ्वी की रोटेशन को स्लो कर दिया, और सिर्फ इसी वजह से आज पृथ्वी पर हर एक दिन 24 घंटे का होता है। लेकिन साइंटिफिक कम्युनिटी का मानना है कि चांद हर दिन हमसे दूर जा रहा है। चांद पृथ्वी से 1.49 इंच दूर होता जा रहा है। इसका मतलब यह है कि 1 अरब साल के बाद 37,000 किलोमीटर दूर हो जाएगा, और तब इसकी ग्रेविटी पृथ्वी पर कम असर करेगी और पृथ्वी की रोटेशन दोबारा से तेज हो जाएगी। यानी तब पृथ्वी पर हर दिन दोबारा से 6 या 12 घंटों का हुआ करेगा। अगर आप इन सभी चीजों में दिलचस्पी रखते हैं तो वीडियो को लाइक करें और कॉस्मिक वाव के परिवार का हिस्सा बने।